तो कैसे पहचाने, ठीक है, कि कारीगर बहुत अच्छा है? अच्छे कारीगर की सबसे पहली क्वालिटी मैं आपको बता देता हूँ। अच्छे कारीगर की सबसे पहली क्वालिटी होती है, देखो, एक तो रेट में बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज करेगा नहीं, रेट सस्ते नहीं पकड़ेगा, अच्छे रेट लेगा, जेन्युइन रेट लेगा। दूसरी चीज क्या होती है, दूसरी चीज ये होती है, अच्छा कारीगर वो होता है भाई जो मालिक को अच्छा मशवरा दे, है ना। मालिक का अगर कहीं 10 रुपए का काम हो रहा है तो उसको 5 में कराए, उसी तरीके का काम, नुकसान ना हो, मतलब ज्यादा के। वो अच्छे कारीगर की पहचान होती है। देखो, शक्ल देख के तो आप पहचान नहीं सकते, काम देख के ही पता लगता है कि अच्छा काम है। तो मैं ये कहना चाहूंगा, देखो, ऑडियंस से भी, जब भी आप काम दो किसी को अपना, तो पहले भाई उसका काम देख लो, है ना, उसका काम कैसा है। देखो, काम ही बोलता है कि अच्छा है या घटिया है, काम ही बताता है कि कारीगर अच्छा है घटिया। तो यही पहचान होती है, बाकी शक्ल से किसी को कोई पहचानता नहीं है सर।